हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। एंड फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इंस्टाग्राम रील्स साउंड प्रॉब्लम के बारे में। क्या आप इंस्टाग्राम पर रील्स देखते हैं तो वहां पर आपको साउंड नहीं आ रहा है, या फिर आप जो है खुद की रील्स अपलोड कर रहे हैं और रील्स अपलोड होने के बाद उसमें जो है म्यूजिक नहीं आ रहा या फिर आवाज़ नहीं आ रही है, तो आप कैसे अपनी यह प्रॉब्लम सोल्व कर सकते हैं। तो देखिए क्या करना है आप सभी को। पहले देखिए यहाँ से आपको जो है अपना इंस्टाग्राम को अपडेट कर लेना होगा। मैं आपको जो है टॉप 3 ट्रिक्स देने वाला हूँ आज की इस वीडियो में, जिससे कि आपकी प्रॉब्लम जो है 100% सोल्व हो जाएगी। देखिए सबसे पहले यहाँ से आपको जो है अपना इंस्टाग्राम को अपडेट कर लेना होगा। आपको यहाँ से जो है अपना प्ले स्टोर ओपन करना है और प्ले स्टोर ओपन करने के बाद आप सभी इंस्टाग्राम सर्च करेंगे और यहाँ से अपने इंस्टाग्राम को अपडेट कर लेंगे। ठीक है, देखिए यहाँ से इंस्टाग्राम अपडेट करने के बाद आप सभी यहाँ से अपने सेटिंग्स का ऑप्शन ओपन करेंगे अपने फ़ोन के अंदर, और आप जो यहाँ पर नीचे आने के बाद आपको यहाँ पर दिखेगा देखने को ऐप मैनेजमेंट। आपको सिंपली क्लिक करना है ऐप मैनेजमेंट पर, और देखिए यहाँ क्लिक करने के बाद आपको क्लिक करना है ऐप लिस्ट पर, और देखिए यहाँ क्लिक करने के बाद आपके ऐप्स की यहाँ पर जो है लिस्ट आ जाएगी कि यहाँ पर आपके फ़ोन में कौन कौन से ऐप अभी अवेलेबल है। सो देखिए यहाँ पर जो है मेरा अभी जो है लोड कर रहा है। देखिए यहाँ पर आप सर्च कर लेंगे इंस्टाग्राम, और देखिए यहाँ पर क्लिक करेंगे इंस्टाग्राम पर, और यहाँ पर क्लिक करेंगे फोर्स स्टॉप कर देंगे यहाँ पर, और साथ ही साथ यहाँ पर क्लिक करेंगे स्टोर यूजेस पर और क्लिक कर देंगे यहाँ पर हम जो है क्लियर कर देंगे कैच क्लियर करने के बाद आप सब यहाँ से जो है ऐसे बैक आएंगे, और देखिए यहाँ से बैक आने के बाद आप सब यहाँ पर जो है अपना इंस्टाग्राम ओपन करेंगे, और देखिए यहाँ से इंस्टाग्राम ओपन करने के बाद आप सब यहाँ पर जो है अपना इंस्टाग्राम ओपन कर लेंगे। ठीक है, और देखिए यहाँ पर आप सभी क्लिक करेंगे अपने प्रोफाइल पर, और देखिए यहाँ क्लिक करने के बाद आप सभी क्लिक करेंगे 3 लाइन्स पर, और देखिए यहाँ पर आप क्लिक करेंगे सेटिंग्स पर, और उसके बाद आप सभी यहाँ क्लिक करेंगे हेल्प पर, और उसके बाद देखिए आप सभी क्लिक करेंगे रिपोर्ट आ प्रॉब्लम पर, और यहाँ क्लिक करने के बाद रिपोर्ट आ प्रॉब्लम पर क्लिक करने के बाद आप सभी का ये शिफ्ट कर देगा आपको इस इंटरफेस पर, और आप सभी यहाँ पर लिखेंगे हेलो डियर इंस्टाग्राम टीम, माय इंस्टाग्राम अकाउंट हैज़ प्रॉब्लम रिगार्डिंग रील्स ऑडियो म्यूजिक नॉट वर्किंग। आप सभी को यहाँ पर ये लिखना है, और देखिए यहाँ पर आपको अपना स्क्रीनशॉट डाल देना होगा जो भी आपके सामने इंटरफेस दिखा रहा है कि द म्यूजिक इज़ नॉट अवेलेबल इन योर रीजन, या फिर आपके सामने जो है दिखा रहा है द म्यूजिक करंटली अनअवेलेबल। यहाँ पर देखिए आपको कोई भी दिखा रहा है, आपको यहाँ पर जो है उसका स्क्रीनशॉट डाल देना होगा। देखिए पहले यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ। सो गाइस देखिए यहाँ पर जो है मैंने लिख दिया। गाइस देखिए यहाँ पर लाकर आप सभी को यहाँ पर यही लिख देना होगा, जिससे कि यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं। गाइस देखिए यहाँ पर मैंने जो है दोनों लिख दिया है कि म्यूजिक इज़ नॉट अवेलेबल इन योर रीजन, और यहाँ पर मैंने लिख दिया आपका द म्यूजिक करंटली अनअवेलेबल। ठीक है गाइस, देखिए आपको जो आ रहा है गाइस यहाँ पर आपको डालकर गाइस यहाँ पर सबमिट पर क्लिक करके आप सभी सबमिट कर देंगे। गाइस 24 आवर्स के अंदर गाइस आपकी ये प्रॉब्लम जो है परमानेंटली फिक्स कर दी जाएगी, जिससे गाइस आपको जो है आगे इन फ्यूचर ये प्रॉब्लम दोबारा देखने को नहीं मिलेगी। ठीक है, सो गाइस आई होप आपको जो अच्छी लगी वीडियो।